पढ़ ले। तो कोई टेंशन नहीं लेना। हाँ जाए। यार ये सालिया वाकई में 15 की हो गई है। पढ़ाना स्टूडेंट है। क्या फीस लेगी? ये कितना? दोनों में मिला के? फिर कौन सी स्कूल में जाते हैं? चलो बस चीज़ है। कौन सा अच्छा था? पिछली दफा पर्पल वाला भी अच्छा था। इसमें जो तीनों दो डालते हैं। ये येलो वाली और ग्रीन वाली एक है, ब्लू वाली दो डालते हैं। बेबी बेबी कितनी वाली है? ये कैसी है फिर? वो है पास में निकाल दे निकाल दे। यार एक फास्ट में बैठ लूंगा। ये कौन सा रिंग वाला भी प्लास्टिक? ये रिंग वाला। घर ले जाने के लिए तो फिर बाद में आऊँगी, चीज़ लेना वो घर लेके जाऊँगी सारी। ये भी यहाँ खाने के लिए ले रही हूँ, घर ले जाने के लिए फिर बाद में। नहीं लग रखो ना, वरना तुम पे कर देना मेरा बिल। यार है ना हमारे लिए क्या डिस्काउंट छा लिया हूँ मैं तो। अब ऐसा भी नहीं होगा।